तेरी माँ की It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save enough. Oh my, you're my broken love. So come on, let me show you how. कोई और है मेरी तरह क्या हाँ हाँ ऐसा ही है देखी चेक करी क्या यार व्यू चेक करें यहाँ पे यार लाहौर में गर्मी और इधर फॉग और ठंडा मौसम औसम यार ये हमारी बिनाली खड़ी थैंक यू बिनाली हमें इतनी दूर लाने के लिए बस इसी तरह साथ देना धोखा ना देना नथिया गली के रास्ते में रुके हैं यार इधर काफ़ी अच्छा व्यू है ओह फॉग है बल्कि क्लाउड्स के अंदर घुस गए हैं नथिया गली कितना रह गए यहाँ से 15 किलोमीटर भी पड़ा है ओह अभी 15 किलोमीटर पड़ा है यार टाइम भी काफ़ी ज़्यादा हो गया तो रास्ते में ही अभी चले पहुँचते हैं वहाँ पे जाके देखते हैं क्या सीन है भाई होटल कितने में मिलता है वहाँ पे भी ये हमें पिक्चर ले रहे हैं और ये हमारे भाई फिर टिकटॉक पता नहीं किसने बनाया यार अल्लाह गोली मारे उसको बम मारे जिसने टिकटॉक बनाया अभी पिक्चर लेते हैं चलते हैं फिर नथिया गली पहुँच के फिर उधर भी लोग स्टार्ट करेंगे आप आगे तेरी हाँ पेड़ मारे तो ये जो इधर के लोग हैं ना इन्होंने कुछ सिखाए भी हुए हैं कुछ सिखाया भी हुआ है इन्हें मतलब ये छल्ली लेके ना उनकी छल्ली नहीं खाएंगे जो हम लेके देंगे ना इन्हें वो खाएंगे ऐसा ही है ले बॉय आ गए हम नथिया गली पे आंखें मेरी हर जगह ढूंढे तुझे वो जो ऊपर पॉइंट है ना वहाँ बड़ी अच्छी पिक्चर्स आती हैं नहीं बादल है सारे यहाँ चेक कर तू कैसा वेदर है मरी चेक कर और इधर चेक कर इतना डिफरेंस है हाँ मेरे तो गोडों में से ठंड जा रही है अब सदा बढ़ के
पता नहीं होगा ये ये अनएक्सपेक्टेड वेदर है। ओए भाई ठंड बहुत है यहाँ पे, नथिया गली पहुँच गए हैं। चेक करें व्यू जरा यार। ये टिकटॉक मुझे, मैं इसका टिकटॉक मैं टिकटॉक इसका अनइंस्टॉल करता हूँ पहले। ये देखे यार हमारे बंदर भैया, अरे बंदर ला, हाँ खाली है, दे दे। ये ना मारे बहन ध्यान सही तो इसने मारने ओए वाह स्प्राइट की बोतल पिएगा बंदा है मोंकी भैया। इसका ढक्कन खोल। अरे ढक्कन खोलो, मैं ढक्कन खोलूं ढक्कन। ओए ओ तेरी पड़ गया बंदर। ये बंदर को मैंने स्प्राइट की बोतल दी, मैंने उसे पकड़ने लगा तो दोबारा मुझ पे ही मार दी। चले चलते हैं यार, रूम लेते हैं, चिल मारते हैं, आराम करते हैं, मौसम है अच्छा। तू ना बस यहीं से बनाना है। हाय सीन है यार यहाँ पे, वाह फोक चेक करे। कहाँ पे लाहौर में इतनी गर्मी और यहाँ पे यार ठंडा मौसम, मज़ा आ रहा है यार। इंजॉय करते हैं। अभी टूर 2-3 दिन का चलेगा भाई, वापस आएंगे, साथ साथ वीलॉग भी करते रहेंगे। इसके बाद हमने वापसी इस्लामाबाद भी जाना है, मरी फिर जाएंगे, फिर इस्लामाबाद, सेंट टोरस, फैसल मस्जिद, ये सारी जगह पे जाएंगे। चले जाके रूम लेते हैं भाई। तेरी माँ की पड़ गया मैं, पागल ऐसे बोतलें मार रहा है। और मैंने बैंकियाँ मारी थोड़ी है। नहीं खतरा होता है, बहुत डेंजर होता है काम, ब्रेक नहीं लगती फिर। लिखा होता है अक्सर जगह पे। नहीं अभी तो पार्टी शुरू हुई है। मोहब्बत का वो दे यार। टेक्नोलॉजी चेक कर उनकी यार। ये देख कितना मसला है पानी का। हाँ रोक दूँ, पीछे कुछ आ तो नहीं रहा, मिरर से नज़र नहीं था आ रहा।